everyone, welcome back to my channel, and those who are new on this channel, please do not forget to subscribe our amazing channel. And today we are going to start fresh chapter, that is nucleotides and nucleic acids. In this chapter we will discuss four important topics. First one is the structure of nucleotides, second one is the nucleic acid structure, third one is the nucleic acid chemistry, and fourth one is the other functions of nucleotides. And in this lecture we will discuss about the structure of nucleotides. But before starting the lecture, this is about me. I am Dr. Manisha Sinha, PhD from Jawaharlal Nehru University, New Delhi, in plant microbe interaction. I have qualified CSIR UGC NetJRF. Apart from that, I have qualified various national level entrance exam at BSc, MSc and PhD level. I have 8 plus year research experience in biological sciences, 4 plus year teaching experience, and published couple of international research paper. Now let's start the lecture, and the topic is structure of nucleotides. But before coming to the structure of nucleotide, let's see some introduction about the nucleotides. Nucleotides ki agar baat kare to cellular metabolism mein variety of role perform karte hain. Variety of role kya hota hai? First one is the energy currency in metabolic transactions, and ATP is cellular energy currency in living organisms. ATP stands for adenosine triphosphate, जो कि न्यूक्लियोटाइड ही है. सेकेंड रोल की अगर बात करें तो इट इज एसेंशियल केमिकल लिंक इन द रिस्पॉन्स ऑफ सेल्स टू हार्मोन एंड अदर एक्स्ट्रा सेलुलर स्टिमुलाई. यहाँ पे जो काम करता है दैट इज साइक्लिक AMP. साइक्लिक AMP इज साइक्लिक एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट, जो कि सेकेंडरी मैसेंजर होते हैं इन सिग्नलिंग पाथवे. थर्ड रोल की अगर बात करें तो इट इज द स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स ऑफ एन एरे ऑफ एंजाइम कोफैक्टर्स एंड मेटाबॉलिक इंटरमीडिएट्स. एंड लास्ट बट सर्टेनली नॉट लीस्ट, दे आर कंस्टिट्यूएंट्स ऑफ न्यूक्लिक एसिड्स. न्यूक्लिक एसिड्स दो टाइप के होते हैं, डीएनए एंड आरएनए. डीएनए स्टैंड्स फॉर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, आरएनए स्टैंड्स फॉर राइबोन्यूक्लिक एसिड्स. DNA and RNA, जो nucleic acids होते हैं, they are molecular repository of genetic information. And living organisms में DNA is the only genetic material. RNA genetic material होते हैं किसमें? Viruses में. And viruses are not living organisms. Viruses की अगर बात करें तो viruses are acellular organism, जो कि host के cell में जब जाते हैं तो host cell की machinery को use करके ये अपने आप को replicate करते हैं. But जब ये outside host रहते हैं तो ये crystalline structures में present होते हैं. So living organisms में सिर्फ और सिर्फ DNA है जो कि genetic material है. Structure of every protein and ultimately every biomolecule and cellular component is a product of information programmed into the nucleotide sequence of a cell's nucleic acid. Nucleotides are the building block of nucleic acids. जिस तरह से कार्बोहाइड्रेट की अगर बात करें तो कार्बोहाइड्रेट का जो बिल्डिंग ब्लॉक होता है वो क्या होता है? मोनोसैकेराइड्स होते हैं. क्या होते हैं? मोनोसैकेराइड्स होते हैं. सो कार्बोहाइड्रेट का मोनोमर यूनिट क्या है? मोनोसैकेराइड. उसी तरह प्रोटीन की अगर बात करें तो प्रोटीन बने होते हैं अमाइनो एसिड से. किससे बने होते हैं? अमाइनो एसिड्स. सो अमाइनो एसिड्स आर बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ प्रोटीन, मोनोसैकेराइड्स आर बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ कार्बोहाइड्रेट, सिमिलरली न्यूक्लियोटाइड्स आर बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ न्यूक्लिक एसिड, चाहे वो डीएनए हो या आरएनए हो. अमाइनो एसिड सीक्वेंसेस ऑफ एवरी प्रोटीन इन ए सेल एंड न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस ऑफ एवरी आरएनए इज स्पेसिफाइड बाय न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस इन सेल्स डीएनए. चाहे वो प्रोटीन में अमाइनो एसिड का सीक्वेंस हो या फिर आरएनए में न्यूक्लियोटाइड का सीक्वेंस हो, वो सारे के सारे सीक्वेंस स्पेसिफाई होते हैं किससे? डीएनए के न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है. क्यों? क्योंकि डीएनए से क्या बनता है? आरएनए बनता है. आरएनए से क्या बनता है? प्रोटीन बनता है. सो डीएनए से आरएनए जिस प्रोसेस के थ्रू बनता है उसको ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, एंड आरएनए से प्रोटीन जिस प्रोसेस के थ्रू बनता है उसको ट्रांसलेशन बोलते हैं. चाहे वो आरएनए का न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस हो या प्रोटीन का अमाइनो एसिड सीक्वेंस हो,
ये स्पेसिफाइड होता है किससे, डीएनए के न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है एंड ए सेगमेंट ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल दैट कंटेन्स इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड फॉर द सिंथेसिस ऑफ फंक्शनल बायोलॉजिकल प्रोडक्ट वेदर प्रोटीन और आरएनए इज जीन। जीन क्या है, जीन इज ए सेगमेंट ऑफ डीएनए जो कि फंक्शनल बायोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाता है, चाहे वो प्रोटीन हो या फिर आरएनए हो। उस सेगमेंट ऑफ डीएनए को क्या बोलते हैं, उस सेगमेंट ऑफ डीएनए को बोलते हैं जीन। SL typically has many thousands of genes and DNA molecules, not surprisingly tend to be very large. Storage and transmission of biological information are the only known function of DNA. DNA का क्या function है? Storage as well as transmission of biological information. RNA की अगर बात करें तो RNA का broader functions होते हैं and several classes of RNA present होते हैं cells में। फर्स्ट वन इज द राइबोसोमल आरएनए। राइबोसोमल आरएनए की अगर बात करें तो दे आर कंपोनेंट्स ऑफ राइबोसोम। राइबोसोम क्या होता है, दे आर प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मशीनरी। राइबोसोम में ही प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। सेकेंड वन इज द मैसेंजर आरएनए। मैसेंजर आरएनए इज द इंटरमीडियरी कैरिंग जेनेटिक इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन और ए फ्यू जीन्स टू ए राइबोसोम वेयर करेस्पॉन्डिंग प्रोटीन्स कैन बी सिंथेसाइज। द थर्ड वन इज द ट्रांसफर आरएनए जिसको टीआर से रिप्रेजेंट करते हैं। टी आर एन ए का काम क्या है, टी आर एन ए इज एडॉप्टर मॉलिक्यूल। ट्रांसफर आर एन ए क्या है, एडॉप्टर मॉलिक्यूल है जो कि फेथफुली ट्रांसलेट करता है एमआरएनए में इंफॉर्मेशन को अमाइनो एसिड सीक्वेंस में। मीन्स अगर ये आर एन ए है, आर एन ए किससे बने होते हैं, न्यूक्लियोटाइड से। प्रोटीन किससे बने होते हैं, अमाइनो एसिड से। सो न्यूक्लियोटाइड के लैंग्वेज को अमाइनो एसिड के लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है, टी आर एन ए करता है। सो टी आर एन ए इज इंटरमीडिएट बिटवीन न्यूक्लियोटाइड एंड अमाइनो एसिड सीक्वेंस और ये एडाप्टर मॉलिक्यूल की तरह काम करता है जो आर एन ए में इंफॉर्मेशन होता है उसको कन्वर्ट करता है किस चीज में, अमाइनो एसिड में। सो ये तीन तरह के आरएनए हैं जो मेजर टाइप ऑफ आरएनए हैं, राइबोसोमल आरएनए, मैसेंजर आरएनए एंड ट्रांसफर आरएनए। बट इनके अलावा भी और टाइप के आरएनए होते हैं जो कि जीन रेगुलेशन में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कमिंग टू द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। न्यूक्लियोटाइड्स की अगर बात करें तो न्यूक्लियोटाइड तीन कंपोनेंट के बने होते हैं और ये तीनों कंपोनेंट बहुत ही यूनिक है और इंटरेस्टिंग है। फर्स्ट वन इज द नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड जिसको नाइट्रोजिनस बेस बोलते हैं। पहला कंपोनेंट क्या होगा किसी भी न्यूक्लियोटाइड का, चाहे वो डीएनए हो या आरएनए का न्यूक्लियोटाइड हो, पहला कंपोनेंट होगा नाइट्रोजिनस बेस। दूसरा कंपाउंड होगा पेंटोज, और पेंटोज क्या है, पेंटोज इज ए शुगर मॉलिक्यूल। एंड थर्ड वन इज द फॉस्फेट। फॉस्फेट को फॉस्फोरिक एसिड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फॉस्फोरिक एसिड भी बोलते हैं। सो ये फॉस्फेट होगा, फॉस्फोरस एसिड नहीं होगा। मीन्स न्यूक्लियोटाइड में फॉस्फोरिक एसिड होता है, फॉस्फोरस एसिड नहीं होता है। सो न्यूक्लियोटाइड के तीन कंपोनेंट हैं, नाइट्रोजिनस बेस, पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट। ये जो पेंटोज शुगर है, पेंटोज शुगर से नाइट्रोजिनस बेस भी अटैच होता है एंड फॉस्फेट भी अटैच होता है। सो पेंटोज शुगर एंड नाइट्रोजिनस बेस को क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोसाइड। जब न्यूक्लियोसाइड से फॉस्फेट ग्रुप अटैच होता है तब उसको बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। तो न्यूक्लियोसाइड का कंपोनेंट कितने होंगे, न्यूक्लियोसाइड के दो कंपोनेंट होंगे, फर्स्ट वन इज द नाइट्रोजिनस बेस एंड सेकेंड वन इज द पेंटोज शुगर। वहीं पे न्यूक्लियोटाइड के कंपोनेंट की अगर बात करें तो न्यूक्लियोटाइड में तीन कंपोनेंट होंगे, नाइट्रोजिनस बेस, पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट। सो फॉस्फेट इज ए नॉट ए कंपोनेंट ऑफ न्यूक्लियोसाइड एंड दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोटाइड। दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोटाइड। दिस इज द बेस जो कि पेंटोज के वन प्राइम कार्बन के साथ एन बीटा ग्लाइकोशिडिक बॉन्ड से अटैच होता है एंड दिस इज द फॉस्फेट जो कि शुगर के CH2OH दैट इज फिफ्थ कार्बन से अटैच होता है। सो शुगर के फर्स्ट कार्बन पे क्या अटैच होता है, नाइट्रोजिनस बेस। वहीं पे शुगर के फिफ्थ कार्बन पे फॉस्फेट ग्रुप अटैच होता है। सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोटाइड।
अब आते हैं नाइट्रोजिनस बेस पे। नाइट्रोजिनस बेस की अगर बात करें तो नाइट्रोजिनस बेस आर डेरिवेटिव ऑफ टू पैरेंट कंपाउंड, और दो पैरेंट कंपाउंड क्या है, फर्स्ट वन इज द प्यूरीन एंड सेकेंड वन इज द पायरिमिडीन। प्यूरीन दो तरह के होते हैं, एडिनिन एंड गुआनिन। पायरिमिडीन की अगर बात करें तो पायरिमिडीन तीन तरह के होते हैं, साइटोसिन, थायमिन एंड यूरासिल। प्यूरीन चाहे एडिनिन हो या गुआनिन हो, ये डीएनए में भी प्रेजेंट होते हैं एंड आरएनए में भी प्रेजेंट होते हैं। वहीं पे पायरिमिडीन की अगर बात करें तो पायरिमिडीन में साइटोसिन एंड थायमिन जो होता है ये डीएनए में प्रेजेंट होता है। वहीं पे साइटोसिन एंड यूरासिल जो होता है आरएनए में प्रेजेंट होता है। इट मीन्स कि साइटोसिन डीएनए एंड आरएनए दोनों में प्रेजेंट होते हैं, थायमिन सिर्फ डीएनए में प्रेजेंट होते हैं, यूरासिल की अगर बात करें तो वो आरएनए में प्रेजेंट होते हैं। सो दिस इज द बेसिक ऑफ नाइट्रोजिनस बेस। अब आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ नाइट्रोजिनस बेस पे। नाइट्रोजिनस बेस दो तरह के हैं, प्यूरीन एंड पायरिमिडीन। इस स्ट्रक्चर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे फर्दर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। प्यूरीन का स्ट्रक्चर की अगर बात करें एंड पायरिमिडीन के स्ट्रक्चर की बात करें तो दोनों में बहुत डिफरेंसेस है। प्यूरीन में दो रिंग है, पायरिमिडीन में सिर्फ और सिर्फ एक रिंग है। ऑल्दो दोनों में हेट्रोसाइक्लिक रिंग है। दोनों कैसा है, हेट्रोसाइक्लिक रिंग है। हेट्रोसाइक्लिक रिंग का मतलब क्या होता है, हेट्रोसाइक्लिक रिंग का मतलब होता है कि एक रिंग में एक से ज्यादा तरह के एटम प्रेजेंट होते हैं। और एटम कितने हैं, दो तरह के, कार्बन है नाइट्रोजन है, कार्बन है नाइट्रोजन है। इसमें भी कार्बन है नाइट्रोजन है, कार्बन है नाइट्रोजन है। सो प्यूरीन हो चाहे पायरिमिडीन हो, ये दोनों के दोनों हेट्रोसाइक्लिक रिंग है। प्यूरीन की खास बात क्या है कि ये दो रिंग से बना होता है, ये बाईसाइक्लिक है। वहीं पे पायरिमिडीन एक रिंग का बना होता है। अब इसमें नंबरिंग कैसे करेंगे, नंबरिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों, क्योंकि इसके नोमेनक्लेचर को रिफ्लेक्ट करता है। प्यूरीन में जो सिक्स मेंबर्ड रिंग है, उस सिक्स मेंबर्ड रिंग का नाइट्रोजन एक नंबर पे है, तीन नंबर पे है। प्यूरीन की अगर बात करें तो उसमें दो रिंग है, एक सिक्स मेंबर रिंग है और दूसरा फाइव मेंबर रिंग है। अब इसमें नोमेनक्लेचर कैसे करेंगे, जो सिक्स मेंबर रिंग है उसमें एक नंबर पे और तीन नंबर पे क्या है, नाइट्रोजन है। जबकि फाइव मेंबर जो रिंग है सेवन नंबर एंड नाइन नंबर पे नाइट्रोजन है। इट मीन्स कि प्यूरीन में दोनों रिंग को अगर इंक्लूड करें तो जितने भी ऑड नंबर हैं सारे के सारे ऑड नंबर पे क्या है, नाइट्रोजन है। बट यहाँ पे फाइव नहीं है, फाइव को छोड़ देना, एक्सेप्ट फाइव जितने भी ऑड नंबर हैं सब पे क्या है, नाइट्रोजन है, बाकी पे कार्बन है एक्सेप्ट फाइव। अब इसका नंबरिंग किस तरह से करते हैं, दिस इज द फर्स्ट नंबर नाइट्रोजन एंड ये फिर हम एंटी क्लॉकवाइज में जाते हैं। सो एंटी क्लॉकवाइज में अगर टर्न करेंगे तो 1 2 3 4 5 6, लेकिन जो फाइव मेंबर रिंग है इसमें क्लॉकवाइज में नंबरिंग करते हैं। सो 5 6 7 8 9। सो जो प्यूरीन है, प्यूरीन का जो सिक्स मेंबर रिंग है, सिक्स मेंबर रिंग में दिस इज द फर्स्ट नाइट्रोजन एंड वन नंबर इसको असाइन करते हैं एंड देन हम एंटी क्लॉकवाइज में जाते हैं। देन जो फाइव मेंबर रिंग है उसमें क्लॉकवाइज नंबरिंग करते हैं। सो 1 3 7 9 पे क्या है, नाइट्रोजन है। वहीं पे अगर पायरिमिडीन की बात करें तो पायरिमिडीन में जो वन नंबर असाइन करते हैं इस नाइट्रोजन को असाइन करते हैं, जो बॉटम में नाइट्रोजन होता है। एंड देन इसके बाद हम क्लॉकवाइज में चलते हैं, सेकेंड थर्ड फोर फाइव सिक्स। सो यहाँ पे डिफरेंस क्या हुआ, प्यूरीन में जो सिक्स मेंबर रिंग है, सिक्स मेंबर रिंग है उसमें नंबरिंग एंटी क्लॉकवाइज होती है, लेकिन जो फाइव मेंबर रिंग है उसमें नंबरिंग क्लॉकवाइज होती है। वहीं पे पायरिमिडीन की अगर बात करें तो पायरिमिडीन में जो नंबरिंग होती है वो क्लॉकवाइज होती है एंड द लोएस्ट नाइट्रोजन इज असाइंड एज नंबर वन। अब सवाल यह है कि नाइट्रोजिनस बेस जब शुगर से अटैच होगा तो कौन से नाइट्रोजन से अटैच होगा। प्यूरीन हमेशा नाइन्थ नंबर के नाइट्रोजन से अटैच होगा, पायरिमिडीन एक नंबर नाइट्रोजन से शुगर के साथ अटैच होगा। प्यूरीन दो तरह के होते हैं, एडिनिन एंड गुआनिन। अब एडिनिन एंड गुआनिन में क्या डिफरेंस है, एडिनिन में सिक्स नंबर कार्बन पे क्या है, अमाइनो ग्रुप है। वहीं पे गुआनिन की बात करें तो गुआनिन पे सेकेंड नंबर कार्बन पे एंड सिक्स नंबर कार्बन पे क्या है,
सेकंड नंबर कार्बन पे अमाइनो ग्रुप है, सिक्स नंबर कार्बन पे कीटोन ग्रुप है. सो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन एडिनिन एंड गुआनिन. एडिनिन में सिर्फ और सिर्फ अमाइनो ग्रुप है, गुआनिन में अमाइनो ग्रुप भी है एंड कीटोन ग्रुप भी है. सो एडिनिन में सिक्स नंबर पे सिर्फ अमाइनो ग्रुप है, गुआनिन में सेकंड नंबर पे अमाइनो ग्रुप है, सिक्स नंबर पे कीटोन ग्रुप है. पायरिमिडिन की अगर बात करें तो पायरिमिडिन तीन तरह का होता है, साइटोसिन, थायमिन एंड यूरासिल. पायरिमिडिन क्योंकि एक ही रिंग का होता है, इसीलिए पायरिमिडिन में जो फंक्शनल ग्रुप है वो फंक्शनल ग्रुप का पोजीशन क्या है, साइटोसिन का पोजीशन क्या है, सेकेंड नंबर कार्बन पे एंड फोर्थ नंबर कार्बन पे प्रेजेंट है. मीन्स फोर्थ नंबर कार्बन पे क्या है, अमाइनो ग्रुप, सेकेंड पे क्या है, कीटोन ग्रुप. थायमिन में सेकेंड नंबर एंड फोर्थ नंबर दोनों पे कीटोन ग्रुप है, बट फिफ्थ नंबर पे क्या है, मिथाइल ग्रुप है. सो थायमिन इकलौता नाइट्रोजिनस बेस है जिनमें मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होता है, अदरवाइज या तो अमाइनो ग्रुप होंगे या तो कीटोन ग्रुप होंगे या फिर दोनों कीटोन ग्रुप प्रेजेंट होंगे. साइटोसिन में सेकेंड नंबर कार्बन पे कीटोन ग्रुप है, फोर्थ नंबर कार्बन पे अमाइनो ग्रुप है. थायमिन में सेकेंड एंड फोर्थ दोनों पे कीटोन ग्रुप है, यूरासिल में सेकेंड एंड फोर्थ पे कीटोन ग्रुप है. सो थायमिन एंड यूरासिल में डिफरेंस क्या है, थायमिन एंड यूरासिल में डिफरेंस है सिर्फ और सिर्फ मिथाइल ग्रुप का. यूरासिल में मिथाइल ग्रुप नहीं होते हैं जबकि थायमिन में मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट होते हैं. दिस इज द नाइट्रोजिनस बेस. नाइट्रोजिनस बेस के रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो एडिनिन को एडिनिन फुल भी लिखते हैं, एडीई भी लिखते हैं या ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं. एंड न्यूक्लियोसाइड एडिनिन प्लस शुगर, अगर यहाँ पे शुगर के साथ लिंक्ड होता है तो न्यूक्लियोसाइड को क्या बोलेंगे, एडिनोसिन. और न्यूक्लियोटाइड जब इस पे फॉस्फेट भी एड हो जाएगा तो उसको बोलेंगे एडिनाइलिक एसिड. एडिनोसिन को एडो से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली ए से भी रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट को एएमपी से रिप्रेजेंट करते हैं. गुआनिन की अगर बात करें तो गुआनिन अगर नाइट्रोजिनस बेस है तो इसको जी यू ए से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली जी से भी रिप्रेजेंट करते हैं. न्यूक्लियोसाइड की अगर बात करें, जब गुआनिन शुगर के साथ लिंक्ड होता है तो उसको गुआनोसिन बोलते हैं. मीन्स न्यूक्लियोसाइड को क्या बोलेंगे, गुआनोसिन. अगर ग्वानिन है तो उसका न्यूक्लियोसाइड क्या होगा, ग्वानोसिन. इसको जी यू ओ से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली जी से भी रिप्रेजेंट करते हैं. वहीं पे अगर न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो ग्वानिन का जो न्यूक्लियोटाइड होगा उसको ग्वानाइलिक एसिड बोलते हैं या फिर ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट बोलते हैं. एडिनाइलिक एसिड एंड ग्वानाइलिक एसिड एंड जीएमपी ग्वानोसिन मोनोफॉस्फेट. थर्ड वन इज साइटोसिन. साइटोसिन को सिंपली सीवाईटी से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली सी से भी रिप्रेजेंट करते हैं. साइटोसिन का जो न्यूक्लियोसाइड है उसको साइटिडिन से रिप्रेजेंट करते हैं या सीवाईडी से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली सी से रिप्रेजेंट करते हैं. साइटोसिन का जो न्यूक्लियोटाइड है उसको साइटिडाइलिक एसिड बोलते हैं या फिर साइटिडिन मोनोफॉस्फेट अगर एक फॉस्फेट है तो, और अगर साइटिडिन मोनोफॉस्फेट को सीएमपी से रिप्रेजेंट करते हैं. नेक्स्ट वन इज द यूरासिल. यूरासिल को सिंपली यूआरए से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर यू से रिप्रेजेंट करते हैं. यूरासिल का जो न्यूक्लियोसाइड है उसको यूरिडिन बोलते हैं और इसको यूआरडी से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली यू से रिप्रेजेंट करते हैं. न्यूक्लियोटाइड की अगर बात करें तो यूरासिल को यूरिडाइलिक एसिड बोलते हैं. यूरासिल का जो न्यूक्लियोटाइड है उसको क्या बोलते हैं, यूरिडाइलिक एसिड. अगर एक फॉस्फेट है तो यूरिडिन मोनोफॉस्फेट, दैट इज यूएमपी. थायमिन की अगर बात करें तो टीएच बाई से रिप्रेजेंट करते हैं या सिंपली टी से रिप्रेजेंट करते हैं. एंड इसका न्यूक्लियोसाइड डिऑक्सी थायमिडीन, एंड क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ डीएनए में प्रेजेंट होता है, आरएनए में प्रेजेंट नहीं होता है. एंड डीएनए में जो शुगर होता है वो डिऑक्सी शुगर होता है और इसको रिप्रेजेंट करते हैं कैसे, डी टी एच डी या सिंपली डी टी से भी रिप्रेजेंट करते हैं. न्यूक्लियोटाइड की अगर बात करें तो डिऑक्सी थायमिडाइलिक एसिड या डिऑक्सी थायमिडिन मोनोफॉस्फेट अगर मोनोफॉस्फेट है तो, या फिर डी टी एम पी. सो नाउ कमिंग टू पेंटोज शुगर. पेंटोज शुगर की अगर बात करें तो दो तरह के होते हैं, डी राइबोज एंड टू प्राइम डिऑक्सी डी राइबोज. स्ट्रक्चर राइबोज का ये है, डिऑक्सी राइबोज का ये है. दोनों के दोनों पेंटोज शुगर हैं, बट दोनों में सिर्फ डिफरेंस एक है, टू प्राइम कार्बन पे ओएच ग्रुप होता है इन राइबोज, बट डिऑक्सी राइबोज में टू प्राइम पे हाइड्रोजन होता है.
क्या होता है, टू प्राइम पे हाइड्रोजन होता है, लेकिन राइबोज में टू प्राइम पे OH ग्रुप होता है, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन डीएनए एंड आरएनए। राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज के बीच में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। इस OH की वजह से आरएनए ज्यादा रिएक्टिव होता है, बट यहाँ पे OH एब्सेंट है, सिर्फ हाइड्रोजन है, इस वजह से डीएनए ज्यादा स्टेबल होता है। न्यूक्लियोटाइड्स बोथ टाइप्स ऑफ पेंटोजेस जो होते हैं वो बीटा फ्यूरानोज फॉर्म में होते हैं। किस फॉर्म में होते हैं? बीटा फ्यूरानोज फॉर्म में होते हैं। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है, बीटा फ्यूरानोज क्या है? इट इज ए क्लोज फाइव मेंबर्ड रिंग। पेंटोज रिंग जो होता है वो प्लेनर नहीं होता है, लेकिन ये वेराइटी ऑफ कन्फर्मेशन में प्रेजेंट होते हैं और उसको बोलते हैं पकर्ड कन्फर्मेशन। सो दिस इज द पकर्ड कन्फर्मेशन। कन्फर्मेशन की अगर बात करें तो ये सी टू प्राइम एक्जो या सी टू प्राइम इंडो होंगे, सी थ्री प्राइम एक्जो या सी थ्री प्राइम इंडो होंगे। आरएनए की बात करें तो आरएनए बीटा डी राइबोफ्यूरानोज फॉर्म में होते हैं। डीऑक्सी राइबोज अंडरगोज सिमिलर इंटरकन्वर्शन इन सॉल्यूशन, बट इन डीएनए एग्जिस्ट ओनली एज बीटा टू प्राइम डीऑक्सी डी राइबोज। सो ये किस में होते हैं? बीटा टू प्राइम डीऑक्सी, लेकिन आरएनए में बीटा डी राइबोफ्यूरानोज। न्यूक्लियोटाइड बेस से किस तरह से अटैच होता है? दिस इज द नाइट्रोजिनस बेस। नाइट्रोजिनस बेस चाहे प्यूरिन होगा या पायरिमिडिन होगा। प्यूरीन होगा तो वो नाइन्थ नंबर के नाइट्रोजन से अटैच होगा, लेकिन अगर पायरिमिडिन होगा तो एक नंबर के नाइट्रोजन से अटैच होगा। एंड शुगर का कौन सा कार्बन लिंक्ड होगा? शुगर का हमेशा वन प्राइम कार्बन लिंक्ड होगा, और इस लिंकेज को क्या बोलते हैं? इस लिंकेज को बोलते हैं एन बीटा ग्लाइकोसाइल बॉन्ड। क्या बोलते हैं? एन बीटा ग्लाइकोसाइल बॉन्ड। सो शुगर नाइट्रोजिनस बेस से जिस लिंकेज के साथ लिंक्ड होता है उसको बोलते हैं एन बीटा ग्लाइकोसाइल बॉन्ड, क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन इन्वॉल्व है। सो यहाँ पे क्या है? एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज है। ये OH है, इसका मतलब है ये आरएनए है। एंड फिफ्थ पोजीशन पे क्या होते हैं? फॉस्फेट ग्रुप अटैच होते हैं। सो एन बीटा ग्लाइकोसाइल बॉन्ड इज फॉर्म्ड बाय रिमूवल ऑफ एलिमेंट्स ऑफ वाटर एज इन ओ ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड फॉर्मेशन। सो बेसिकली इट इज अ टाइप ऑफ कंडेंसेशन रिएक्शन। सो यहाँ पे जो बॉन्ड से लिंक्ड होता है उसको क्या बोलते हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड, एंड दैट बॉन्ड इज एन बीटा ग्लाइकोसाइल बॉन्ड। लेकिन यहाँ पे जो बॉन्ड होता है इट इज फॉस्फेट इस्टर बॉन्ड। ये क्या है? इट इज फॉस्फो इस्टर बॉन्ड। सो शुगर का 5 प्राइम पे जो OH होता है ये फॉस्फोरिक एसिड से इस्टर बॉन्ड से लिंक्ड होता है। सो दिस इज ये फॉस्फो इस्टर बॉन्ड एंड दिस इज एन बीटा ग्लाइकोसाइल बॉन्ड। डीएनए एंड आरएनए की बात करें तो दो मेजर प्यूरिन्स होते हैं, एडिनिन एंड गुआनिन, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। डीएनए एंड आरएनए में जो पायरिमिडिन होता है, पायरिमिडिन तो साइटोसिन सब में होगा। दूसरा थाइमिन जो होता है वो डीएनए में होता है, यूरासिल आरएनए में होता है। थाइमिन बहुत रेयरली आरएनए में होते हैं एंड यूरासिल डीएनए में प्रेजेंट होते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल है न्यूक्लियोटाइड एंड न्यूक्लिक एसिड। अगर प्यूरिन एडिनिन है, नाइट्रोजिनस बेस अगर एडिनिन है, तो न्यूक्लियोसाइड क्या होगा? एडिनोसिन इन आरएनए। लेकिन अगर डीएनए में है तो न्यूक्लियोसाइड क्या होगा? डीऑक्सी एडिनोसिन। वहीं पे अगर गुआनिन की बात करें तो गुआनिन अगर आरएनए में है तो न्यूक्लियोसाइड क्या होगा? गुआनोसिन। और डीएनए में है तो डीऑक्सी गुआनोसिन। वहीं पे न्यूक्लियोटाइड की अगर बात करें तो एडिनिन अगर आरएनए में है तो एडिनाइलेट, अगर डीएनए में है तो डीऑक्सी एडिनाइलेट। गुआनिन अगर आरएनए में है तो न्यूक्लियोटाइड क्या होगा? गुआनाइलेट। गुआनिन अगर डीएनए में है तो न्यूक्लियोटाइड क्या होगा? डीऑक्सी गुआनाइलेट। वहीं पे साइटोसिन की अगर बात करें तो साइटोसिन अगर आरएनए में है तो न्यूक्लियोसाइड क्या होगा? साइटिडीन। अगर न्यूक्लियोटाइड की अगर बात करें तो साइटी डायलेट, लेकिन अगर डीएनए में है तो न्यूक्लियोसाइड क्या होगा? डीऑक्सी साइटिडीन। लेकिन अगर न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो डीऑक्सी साइटी डायलेट। थाइमिन की अगर बात करें तो डीएनए में क्या होता है? थाइमिडीन या डीऑक्सी थाइमिडीन, क्योंकि थाइमिन से केवल डीएनए में ही प्रेजेंट होता है, आरएनए में प्रेजेंट नहीं होते हैं। अगर न्यूक्लियोटाइड है तो थाइमिडाइलेट या डीऑक्सी थाइमिडाइलेट। यूरासिल की अगर बात करें तो न्यूक्लियोसाइड को क्या बोलेंगे? यूरिडीन। लेकिन न्यूक्लियोटाइड है
तो यूरी डायलेट इन आरएनए, और यूरासिल केवल किस में होता है, आरएनए में होता है। सो ये टेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। लोगों को कंफ्यूजन होता है बिटवीन न्यूक्लियोसाइड एंड न्यूक्लियोटाइड में, सो ये आपको अच्छे से बाय हर्ट कर लेना है कि अब कौन सा नाइट्रोजिनस बेस होगा तो उसका न्यूक्लियोसाइड क्या होगा एंड न्यूक्लियोटाइड क्या होगा। दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लियोसाइड इन डीएनए, डिऑक्सी एडिनोसिन, डिऑक्सी गुआनोसिन, डिऑक्सी थाइमिडीन एंड डिऑक्सी साइटिडीन। दिस इज एडिनोसिन, गुआनोसिन, यूरिडीन एंड साइटिडीन इन आरएनए। ऑल द न्यूक्लियोटाइड्स बियरिंग मेजर प्यूरिन्स एंड पाइरिमिडिन्स आर मोस्ट कॉमन, बोथ डीएनए एंड आरएनए ऑल्सो कंटेन सम माइनर बेसेस। डीएनए एंड आरएनए में कुछ माइनर बेसेस भी प्रेजेंट होते हैं प्यूरिन्स एंड पाइरिमिडिन मेजर बेसेस के अलावा। डीएनए की अगर बात करें तो मोस्ट कॉमन जो होते हैं वो मिथाइलेटेड फॉर्म होते हैं मेजर बेसेस का, मीन्स जो माइनर बेस होंगे वो क्या होंगे, मेजर बेसेस का मिथाइलेटेड फॉर्म होंगे, जैसे 5-methyl साइटिडीन। साइटोसिन में क्या होता है, अमाइनो ग्रुप होते हैं, कीटोन ग्रुप होते हैं, मिथाइल ग्रुप नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पे मिथाइलेशन होगा तो दिस इज द माइनर बेस दैट इज 5-methyl साइटिडीन। सेकेंड वन इज द N6-methyl एडिनोसिन, N2-methyl गुआनोसिन, 5-hydroxy मिथाइल साइटिडीन। सर्टेन बेसिस में भी हाइड्रोक्सी मिथाइलेटेड और ग्लूकोसाइलेटेड कुछ जो होते हैं हाइड्रोक्सी मिथाइलेटेड होते हैं या ग्लूकोसाइलेटेड होते हैं। अल्टर्ड और अनयूजुअल बेसिस इन डीएनए मॉलिक्यूल ऑफन हैव रोल्स इन रेगुलेटिंग और प्रोटेक्टिंग द जेनेटिक इंफॉर्मेशन। सो जो माइनर बेसिस होते हैं, अनयूजुअल बेसिस होते हैं, वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को रेगुलेट करने में या उनको प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं। माइनर बेसिस ऑफ मेनी टाइप्स आर ऑल्सो फाउंड इन आरएनए, स्पेशली टीआरएनए, जैसे इनोसिन हुआ, स्यूडो यूरिडिन हुआ, 7-methyl गुआनोसिन हुआ, 4-थियो यूरिडिन हुआ, ये सारे के सारे प्रेजेंट होते हैं ट्रांसफर आरएनए में। अब सवाल यह है कि एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से किस तरह से लिंक्ड होता है। कार्बोहाइड्रेट में जो मोनोसैकेराइड्स होते हैं वो ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से लिंक्ड होते हैं, अमाइनो एसिड्स पेप्टाइड बॉन्ड के थ्रू लिंक्ड होते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स किस बॉन्ड के थ्रू लिंक होंगे। सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ वन न्यूक्लियोटाइड एंड दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ सेकेंड न्यूक्लियोटाइड। अब इन दोनों के बीच में लिंकेज किस तरह का है। जो न्यूक्लियोटाइड होता है उसका जो शुगर होता है पेंटोज शुगर से 1' कार्बन पे नाइट्रोजिनस बेस होते हैं, वहीं पे 5' कार्बन पे क्या होता है, फॉस्फेट ग्रुप होता है। दूसरा न्यूक्लियोटाइड की अगर बात करें तो 1' पे क्या होगा, नाइट्रोजिनस बेस, 5' पे क्या होगा, फॉस्फेट। तो जो दूसरा न्यूक्लियोटाइड आएगा इसका जो 3' पे OH होगा, ये 3' पे OH इस फॉस्फेट के साथ ईस्टर बॉन्ड बनाएगा। सो दिस इज द वन ईस्टर बॉन्ड एंड दिस इज अनदर ईस्टर बॉन्ड, और क्योंकि यहाँ पे फॉस्फोरस इन्वॉल्व है सो दिस इज अ फॉस्फो डाई ईस्टर लिंकेज। ये क्या है, इट इज अ फॉस्फो डाई ईस्टर लिंकेज। सो एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से किस लिंकेज के थ्रू लिंक्ड होते हैं, फॉस्फो डाई ईस्टर लिंकेज के थ्रू लिंक्ड होते हैं। अब जब इस तरह से फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज के थ्रू लिंक्ड होंगे तो यहाँ पे जो बैकबोन है डीएनए का वो क्या होगा, डीएनए का बैकबोन पेंटोज शुगर फॉस्फेट मीन्स अल्टरनेट पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट का बैकबोन होगा। अब सवाल ये है कि न्यूक्लियोटाइड में 3 कंपोनेंट होते हैं, पेंटोज शुगर, फॉस्फेट एंड नाइट्रोजिनस बेस। सो बैकबोन में तो पेंटोज शुगर एंड फॉस्फेट आ गया, नाइट्रोजिनस बेस कहाँ रहेगा, नाइट्रोजिनस बेस एज ए साइड ग्रुप रहेगा, कैसे रहेगा, साइड ग्रुप रहेगा। और ये जो कोवैलेंट बैकबोन है, एक कोवैलेंट बैकबोन अल्टरनेट फॉस्फेट एंड पेंटोज शुगर के बने होते हैं। सो क्योंकि बैकबोन जो है शुगर एंड फॉस्फेट का है, इसका मतलब वो हाइड्रोफिलिक होगा या हाइड्रोफोबिक होगा, डेफिनेटली ये हाइड्रोफिलिक होगा क्योंकि शुगर भी हाइड्रोफिलिक है एंड फॉस्फेट भी हाइड्रोफिलिक है एंड फॉस्फेट पे निगेटिवली चार्ज प्रेजेंट है। सो फॉस्फेट पे निगेटिवली चार्ज होने की वजह से डीएनए का जो नेचर होगा वो कैसा होगा, निगेटिवली चार्ज्ड होगा। सो फॉस्फेट पे जो निगेटिवली चार्ज है, दैट निगेटिवली चार्ज इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ओवरऑल निगेटिव चार्ज
ऑन द डीएनए, क्या है ओवरऑल निगेटिव चार्ज ऑन द डीएनए। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें तो शुगर पे क्या है हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। अब ये जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है ये वाटर के साथ क्या बनाएगा हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, क्या बनाता है हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है। सो फॉस्फेट ग्रुप विथ पी के नियर जीरो आर कंप्लीटली आयोनाइज्ड एंड निगेटिवली चार्ज एट pH 7। pH 7 पे निगेटिवली चार्ज डीएनए होंगे एंड दिस निगेटिवली चार्ज इज न्यूट्रलाइज्ड बाई आयनिक इंटरैक्शन विथ पॉजिटिवली चार्जेस ऑन प्रोटीन्स मेटल आयन्स एंड पॉलीएमीन्स। सो ये निगेटिवली चार्ज का न्यूट्रलाइजेशन होता है बाई इंटरैक्शन विथ पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स। एंड पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स क्या होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज प्रोटीन्स होते हैं हिस्टोन प्रोटीन्स, और हिस्टोन प्रोटीन्स मीन्स वेरी रिच इन पॉजिटिवली चार्ज अमाइनो एसिड मेनली लाइसिन एंड अर्जिनिन प्रेजेंट होता है। ऑल द फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज हैव सेम ओरिएंटेशन अलॉन्ग द चेन गिविंग इच लीनियर न्यूक्लिक एसिड एंड स्पेसिफिक पोलरिटी। सो इस तरह से जब फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज बनता है तो डीएनए हो या आरएनए हो इसके स्ट्रक्चर में पोलरिटी डेवलप करता है। एक एंड पे 5 प्राइम होता है और एक एंड पे 3 प्राइम होता है। 5 प्राइम एंड पे फ्री फॉस्फेट ग्रुप होता है एंड 3 प्राइम एंड पे फ्री ओएच ग्रुप होता है। क्या होता है 3 प्राइम एंड पे फ्री ओएच ग्रुप होता है और ये दोनों एंड काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं फॉर द स्ट्रक्चर ऑफ फॉर द सिंथेसिस ऑफ डीएनए। कोवैलेंट बैकबोन ऑफ डीएनए एंड आरएनए की बात करें तो दे आर सब्जेक्टेड टू स्लो नॉन एंजाइमेटिक हाइड्रोलिसिस ऑफ फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। ये जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है डीएनए हो या आरएनए हो इसमें स्लो नॉन एंजाइमेटिक हाइड्रोलिसिस होता है, बट आरएनए में जो अल्कलाइन कंडीशन में हाइड्रोलिसिस होता है वो काफी रैपिडली होता है। क्या होता है काफी रैपिडली होता है। इसका रीजन बहुत ही वैलिड है। वैलिड क्यों है, क्योंकि आरएनए में जो पेंटोज शुगर होता है, दिस इज द पेंटोज शुगर, पेंटोज शुगर पे जो 2 प्राइम पे कार्बन होता है उस पे ओएच ग्रुप होता है, और ये जो 2 प्राइम कार्बन पे ओएच होता है यही डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है इन द हाइड्रोलिसिस प्रोसेस। डीएनए में यहाँ पे ओएच की जगह हाइड्रोजन होता है इसलिए डीएनए स्टेबल मॉलिक्यूल होते हैं। सो आरएनए अल्कलाइन कंडीशन में रैपिडली हाइड्रोलाइज होता है और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि डीएनए एंड आरएनए का हाइड्रोलिसिस किसका फास्ट होता है और किस कंडीशन में होता है। सो इट इज अल्कलाइन कंडीशन एंड रैपिड हाइड्रोलाइसिस फॉर द आरएनए। और जब आरएनए की हाइड्रोलिसिस होती है तो क्या बनता है, जिस बॉन्ड पे हाइड्रोलिसिस होता है वो 2 प्राइम 3 प्राइम साइक्लिक मोनोफॉस्फेट डेरिवेटिव बनाता है। इसका फर्दर हाइड्रोलिसिस होता है तो मिक्सचर ऑफ 2 प्राइम एंड 3 प्राइम मोनोफॉस्फेट डेरिवेटिव बनाता है एंड द रिमेनिंग इज शॉर्टेंड आरएनए। सो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आरएनए रैपिडली हाइड्रोलाइज होता है अंडर अल्कलाइन कंडीशन बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ 2 प्राइम ओएच। वहीं पे अगर डीएनए की बात करें तो डीएनए का रैपिड हाइड्रोलिसिस नहीं होता है। नेक्स्ट वन इज द रिप्रेजेंटेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स इन न्यूक्लिक एसिड। उसको किस किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दिस इज द 5 प्राइम एंड दिस इज द 3 प्राइम एंड। 5 प्राइम एंड को हमेशा बाय कन्वेंशन लेफ्ट में रिप्रेजेंट करते हैं, 3 प्राइम एंड को बाय कन्वेंशन राइट में रिप्रेजेंट करते हैं एंड दिस इज द फॉस्फेट, क्योंकि 5 प्राइम एंड पे फॉस्फेट फ्री होता है, 3 प्राइम एंड पे ओएच फ्री ग्रुप होता है और इन दोनों को कनेक्ट करते हैं किससे, फॉस्फेट से। इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, 5 प्राइम पे फॉस्फेट एंड दीज आर द न्यूक्लियोटाइड एंड 3 प्राइम पे ओएच है। इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एवरी न्यूक्लियोटाइड के बीच में फॉस्फेट इंसर्ट करके, एंड इस तरह से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, फॉस्फेट रिप्रेजेंट्स 5 प्राइम एंड देन इट अंडरस्टूड है कि यहाँ पे 3 प्राइम पे ओएच ग्रुप प्रेजेंट होंगे। अब इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे 2 है, ओलिगोन्यूक्लियोटाइड एंड पॉलीन्यूक्लियोटाइड। ओलिगोन्यूक्लियोटाइड शॉर्ट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होते हैं, शॉर्ट न्यूक्लिक एसिड जो होता है उसको ओलिगोन्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। अब सवाल यह है कि कितना शॉर्ट होगा, सो वैसा पॉलीमर जिसमें 50 या 50 से कम न्यूक्लियोटाइड्स हो उसको ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स बोलते हैं, उससे ज्यादा हो जो लॉन्गर न्यूक्लिक एसिड्स होते हैं उनको पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स बोलते हैं। न्यूक्लियोटाइड बेस की जो प्रॉपर्टी होती है वो न्यूक्लिक एसिड के 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर को क्या करता है, अफेक्ट करता है। फ्री पायरिमिडीन एंड प्यूरीन,
ये क्या है, नाइट्रोजिनस बेस है, इसका मतलब ये क्या होगा, वीकली बेसिक कंपाउंड होगा। इट मीन्स कि दे आर बेसिस एंड दे हैव अ वैरायटी ऑफ केमिकल प्रॉपर्टीज दैट अफेक्ट द स्ट्रक्चर एंड अल्टीमेटली द फंक्शन ऑफ न्यूक्लिक एसिड्स। प्यूरिन एंड पायरिमिडीन जो होते हैं डीएनए एंड आरएनए में कॉमन होते हैं और वो हाईली कंजुगेटेड मॉलिक्यूल होते हैं। कंजुगेशन का मतलब क्या हुआ, अल्टरनेट सिंगल एंड डबल बॉन्ड, ए प्रॉपर्टी विथ इंपॉर्टेंट कंसिक्वेंस फॉर द स्ट्रक्चर, इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन एंड लाइट एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूक्लिक एसिड्स। सो कंजुगेशन होने की वजह से रिजोनेंस डेवलप करता है अमंग द एटम्स और वो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर देता है। क्या करता है, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर देता है। वन रिजल्ट इज दैट पायरिमिडीन आर प्लेनर मॉलिक्यूल। पायरिमिडीन क्या है, प्लेनर मॉलिक्यूल। ये भी बहुत डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, बट प्यूरिन की बात करें तो प्यूरिन प्लेनर नहीं है, नियरली वेरी नियरली प्लेनर है विथ ए स्लाइट पोकर। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये बहुत बार क्वेश्चन में पूछा गया है। जो पायरिमिडीन्स होते हैं वो प्लेनर होते हैं, प्यूरिन जो होते हैं वो वेरी नियरली प्लेनर होते हैं, एग्जैक्टली प्लेनर नहीं होते हैं, इसमें स्लाइट पोकर कंफर्मेशन होते हैं। फ्री पायरिमिडीन एंड प्यूरिन बेसिस एग्जिस्ट इन टू और मोर टॉटोमेरिक फॉर्म्स डिपेंडिंग अपॉन द पीएच। यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया है यूरासिल का। यूरासिल की अगर बात करें तो यूरासिल थ्री फॉर्म में एग्जिस्ट करती है, लैक्टम, लैक्टिम एंड डबल लैक्टिम, एंड दीज आर द टॉटोमेरिक फॉर्म ऑफ यूरासिल। सो नाइट्रोजिनस बेस डिफरेंट टॉटोमर्स में एग्जिस्ट कर सकते हैं। रिजोनेंस की वजह से न्यूक्लियोटाइड में यूवी लाइट एब्जॉर्प्शन की प्रॉपर्टी डेवलप होती है। न्यूक्लिक एसिड्स आर कैरेक्टराइज्ड बाय स्ट्रॉन्ग एब्जॉर्प्शन ऑफ वेवलेंथ नियर 260 नैनोमीटर। सो दीज आर द डिफरेंट लाइंस जो कि शो किया हुआ है एब्जॉर्प्शन एट 260 nm। सो न्यूक्लियोटाइड का जो स्ट्रॉन्ग एब्जॉर्प्शन होता है वो किस वेवलेंथ पे होता है, 260 नैनोमीटर पे होता है, और ये क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या ये क्वेश्चन पूछा जाता है, और सबसे ज्यादा एब्जॉर्प्शन किसका है, सबसे ज्यादा एब्जॉर्प्शन है एएमपी का, देन जीएमपी का, देन यूएमपी की अगर बात करें तो यूएमपी एंड डीटीएमपी एंड सीएमपी, इन तीनों का ऑलमोस्ट इक्वल है, लेकिन सबसे ज्यादा एब्जॉर्प्शन एएमपी का है, देन जीएमपी का है, और ये अब्जॉर्प्शन शो किया जाता है मोलर एक्सटिंक्शन कोफिशिएंट के थ्रू। प्यूरिन एंड पायरिमिडीन बेसिस आर हाइड्रोफोबिक एंड रिलेटिवली इनसॉल्युबल इन वाटर एट नियर न्यूट्रल पीएच ऑफ द सेल। एसिडिक एंड अल्कलाइन पीएच की अगर बात करें तो बेसिस क्या होते हैं, चार्ज होते हैं एंड देयर सॉल्युबिलिटी इन वाटर इंक्रीजेस। हाइड्रोफोबिक स्टैकिंग इंटरेक्शन इन विच टू और मोर बेसिस आर पोजिशन विद द प्लेन ऑफ देयर रिंग पैरेलल्स आर वन इंपॉर्टेंट मोड ऑफ इंटरेक्शन अमंग द बेसिस। सो बेसिस का जो इंटरेक्शन होता है सिर्फ हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू नहीं होता है, एटी एंड जीसी के थ्रू नहीं होता है, जबकि बेसिस का जो इंटरेक्शन होता है बेस स्टैकिंग इंटरेक्शन के थ्रू होता है। सपोज दैट कि ये क्या है, बैकबोन, शुगर फॉस्फेट बैकबोन, और इनका नाइट्रोजिनस बेस क्या होता है, साइड ग्रुप में होता है, तो इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होता है और ये बेस स्टैकिंग इंटरेक्शन डीएनए को स्टेबल करता है, और इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब हम डीएनए के रेप्लिकेशन पे आएंगे। सो बेस स्टैकिंग इंटरेक्शन इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट फैक्टर फॉर स्टेबिलाइजिंग द स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लिक एसिड। स्टैकिंग ऑल्सो इन्वॉल्व ए कॉम्बिनेशन ऑफ वंडरवॉल एंड डाइपोल इंटरेक्शन बिटवीन द बेसिस। बेस स्टैकिंग क्या करता है, बेसिस के एंड वाटर के बीच में कॉन्टैक्ट को मिनिमाइज करता है। बेस स्टैकिंग इंटरेक्शन क्या करता है, नाइट्रोजिनस बेस एंड वाटर के बीच में इंटरेक्शन को मिनिमाइज करता है, एंड बेस स्टैकिंग इंटरेक्शन आर वेरी इंपॉर्टेंट इन स्टेबिलाइजिंग द थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर ऑफ न्यूक्लिक एसिड, जो कि हम डीएनए रेप्लिकेशन वाले चैप्टर में इसको डिटेल में पढ़ेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शनल ग्रुप पायरिमिडीन एंड प्यूरिन में क्या है, तीन होते हैं, रिंग का नाइट्रोजन, कार्बोनाइल ग्रुप एंड एक्सोसाइक्लिक अमाइनो ग्रुप। हाइड्रोजन बॉन्ड बिटवीन अमाइनो ग्रुप एंड कार्बोनाइल ग्रुप आर द सेकेंड इंपॉर्टेंट मोड ऑफ इंटरेक्शन बिटवीन बेसिस इन न्यूक्लिक एसिड मॉलिक्यूल्स। सो एक इंटरेक्शन क्या हुआ, बेस स्टैकिंग इंटरेक्शन। सो अगर ये डीएनए डबल हेलिक्स है
तो इन दोनों के बीच में बेस स्टैकिंग इंटरैक्शन होते हैं एंड दो स्ट्रैंड के बीच में जो बेस है उसके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। क्या होता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। एडीनिन एंड थायमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, गुआनिन एंड साइटोसिन के बीच में 3 हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, एडीनिन एंड यू के बीच में भी 2 हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। और ये कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट सभी को पता होता है कि हाइड्रोजन बॉन्ड क्या करता है, और ये हाइड्रोजन बॉन्ड की वजह से दो स्ट्रैंड के बीच में कॉम्प्लीमेंट्री इंटरैक्शंस होते हैं। सो डीएनए डबल हेलिक्स बेसिकली कॉम्प्लीमेंट्री इंटरैक्शन के थ्रू एसोसिएटेड होते हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर इज हाइड्रोजन बॉन्ड बिटवीन नाइट्रोजिनस बेसिस ऑफ 2 डीएनए स्ट्रैंड्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट हाइड्रोजन बॉन्डिंग पैटर्न आर दोज डिफाइंड बाई वॉटसन एंड क्रिक इन 1953 इन विच ए बॉन्ड स्पेसिफिकली टू यू और टी, जी बॉन्ड्स टू सी। दीज टू टाइप्स ऑफ बेस पेयर प्रीडोमिनेट इन डबल बॉन्ड डबल स्टैंडर्ड डीएनए एंड आरएनए एंड टॉटोमर्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दीज पैटर्न्स एंड इट इज दिस स्पेसिफिक पेयरिंग ऑफ बेसिस दैट परमिट्स द डुप्लीकेशन ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन। इसको डीएनए रेप्लिकेशन में डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं। So this is all about nucleotide structure and in my next lecture we will discuss about the structure of nucleic acid. So stay tuned for this lecture and if you have any query and doubt please leave comment in the comment section and please do not forget to subscribe our amazing channel.